गाइस आप लोग ने बहुत सपोर्ट करा है मेरे स्काई को। आज फिर मैं खोलने जा रहा हूँ उनको एक बारी। और आओ मैं इनको डायरेक्ट ऊपर ले जाता हूँ। स्काई आओ इधर आओ। तो चला गया पहले ही। गाइस आप लोग ने मेरे स्काई को, मेरे लौंडे को बहुत प्यार दिया, जो कि मुझे खुशी है। और आप लोग ऐसे ही प्यार देते रहिए। कि मुझे ये खुशी हुई कि जो है कोई ऐसा मुल्क नहीं बचा जहाँ से मेरे पास मैसेज ना आए हों। हर जगह से मेरे पास मैसेज आए, इसकी मुझे ज़्यादा खुशी है। पता नहीं कौन कौन से देश से मेरे से मैसेज आए मेरे पास कि मैं यहाँ से देख रहा हूँ। मैंने पूछा भी था। गाइस आप लोगों ने मेरे लौंडे को बहुत ज़्यादा प्यार किया, बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। और आप लोग ऐसे इंशाल्लाह सपोर्ट करते रहिए मेरे लौंडे को। तो गाइस एक मैडम